जो लोग खांसी से परेशान हैं और बार बार खांसी हो जाती है और अंग्रेजी दवाई से परहेज करते हैं, यानी कि इंग्लिश दवाइयों को नहीं पीना चाहते, तो उनके लिए आज मैं बताने वाला हूँ कुछ आयुर्वेदिक दवाई जो कि आपकी खांसी को तुरंत आराम दे देगी। इसमें आता है नंबर फर्स्ट डाबर का हनीटस कफ सिरप, नंबर सेकंड में आता है बैद्यनाथ का कासामृत कफ सिरप और मुल्तानी कूका कफ सिरप, ये आप ले सकते हैं। और हमदर्द का जोशीना कफ सिरप, ये 3-4 कफ सिरप आयुर्वेदिक हैं और बेस्ट रिजल्ट देते हैं।